ये क्या यार, ये काम क्यों नहीं कर रहा? वेबसाइट तो बिल्कुल वैसी ही है। पहले पानी मंगवाता हूँ, घर से दूर रहकर बाहर का पानी पीने से पेट खराब ना हो इसलिए। अब कुछ खाने के लिए मंगवाता हूँ। आप लोग ऐसे मत देखिए, मुझे शर्म आ रही है। जब तक मैं खाना बनाऊं तब तक आप कुछ और कर लीजिए ना। पहले मीट के छोटे छोटे स्लाइस कीजिए, इससे वो अलग अलग हो तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं है। जब तक मीट मैरिनेट हो रहा है तब तक मैं इस पत्ता गोभी को अच्छी तरह से काट लेता हूँ और फिर तैयार मीट को लेकर ये क्या चीज है, कितना ज्यादा स्वादिष्ट है। मैंने इतना स्वादिष्ट मीट कभी नहीं खाया।